दोस्तों ये है मैसी फर्गूसन का 254 DI। आपने डीजल से चलने वाले ट्रैक्टर तो देखे होंगे, आज आपको मैसी का CNG ट्रैक्टर दिखाएंगे जो कि स्पेशली CNG पर ही चलता है, मीथेन गैस पे ऑपरेट होता है। यहाँ पर फ्रंट में आपको एक जो है कि बैरल माउंटेड दिखेगा जिसमें आपको CNG कंप्रेस देखने को मिल जाती है। ऐसे ही दो बैरल्स आपको इस तरफ देखने को मिलेंगे और एक बैरल उस तरफ देखने को मिलेगा। टोटल आपको 3 बैरल सिस्टम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। साथ में आपको CNG की कंप्रेशन किट आपको यहाँ पर प्रॉपर देखने को मिलेगी, उसका प्रेशर वगैरह क्या है वो सारी चीजें भी आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। साथ में यहाँ पे अगर मैं बात करूं, आपको कुछ कुछ अलग फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं ट्रैक्टर में, जैसे कि 12 फॉरवर्ड 12 रिवर्स का शटल शिफ्ट गियरबॉक्स भी देखने को मिल जाएगा। टायर ऑप्शंस की बात करूं तो वही आपको 14 और 28 का टायर 4 व्हील 2 व्हील दोनों में मिल जाएगा। तो ये चीज आपको जो है कि भाई साहब बहुत ही शानदार। साथ में भाई साहब रिमोट से भी ये ऑपरेट हो जाता है क्योंकि डायना स्मार्ट सीरीज का ये ट्रैक्टर है। ये CNG ट्रैक्टर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो फॉलो मारो। जय जवान जय किसान।